भाई लड़कियों की ईद गई, अब लड़कों की आ गई है। अच्छा कैसे? पूरी रात जागना और जानवर का ख्याल रखना। लो ये तो कोई भी कर ले। सही बोल रहे हो, जानवर का ख्याल रखना हर किसी के बस की बात नहीं। बात में दम तो है, तो कैसे रख लेते हो जानवरों का ख्याल? भाई खुद को हम बुरा लेकिन जानवर रखते साफ हैं। चारा वारा देखे तो फिर करते हैं हम आराम है। बारिशों का डर नहीं, सारा इंतजाम है। शहर है कराची, जानवरों से रोड जाम है। नींद में आके सुबह तक नहीं सोए, जानवर निकालो तो करने लगते ओए होए।